सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल एके सेसिंग चैनल को और साथ में बेल आइकन को दबाइए ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो बनाए सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका अंकित कुमार चक्रवर्ती सिंह। आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है, टेक्निकल एके सेसिंग यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला साउंड इफेक्ट के बारे में। जैसे कि दोस्तों, अगर आप कोई कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या फनी वीडियो बनाते हैं, इंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हैं, तो आपको इफ़ेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि दोस्तों, जो हमारे अमित भड़ाना भाई हैं, अमित भड़ाना को कौन नहीं जानता, अमित भड़ाना को पूरी दुनिया जानती है। उन्होंने अपनी मेहनत से दोस्तों 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे किए हैं और दोस्तों उनके धीरे धीरे सब्सक्राइबर्स बढ़ते जा रहे हैं। तो दोस्तों, अमित भड़ाना जो इफेक्ट अपनी वीडियो में लगाते हैं, अगर वो वाले इफेक्ट आपको चाहिए तो दोस्तों हम इस वीडियो में बताएंगे कैसे उन इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करते हैं। हर छोटे छोटे मारपीट वाले इफ़ेक्ट आपको मिल जाएंगे। हर तरीके के इफ़ेक्ट आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो दोस्तों अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। और दोस्तों, वो नो कॉपीराइट इफ़ेक्ट होंगे, आपकी वीडियो में कॉपीराइट भी नहीं आएगा उन इफ़ेक्ट को लगाने से। हर तरीके के इफ़ेक्ट आपको मैं बताऊँगा कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी हम कोई वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों, चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए दोस्तों हम अपने यूट्यूब को खोल लेते हैं। यूट्यूब में आपको दोस्तों सर्च बॉक्स में लिखना होगा अमित भड़ाना साउंड इफेक्ट। दोस्तों, हमने लिख लिया अमित भड़ाना साउंड इफेक्ट। पहले नंबर पे दोस्तों आपको ये वाला यहाँ पे वीडियो मिल जाएगा। ये देखिए दोस्तों, इसमें दोस्तों हर प्रकार के आपको इसमें साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको साउंड इफेक्ट को सुना देता हूँ। इसमें दोस्तों आपको 50 इफ़ेक्ट मिल जाएंगे दोस्तों। हर तरीके के हंसी मजाक मारपीट वाले हर तरीके के दोस्तों इफ़ेक्ट आपको मिल जाएंगे। दोस्तों, आपको म्यूजिक प्लेयर से आपको छोटे छोटे इनको कर सकते हैं, काट सकते हैं दोस्तों। जैसे रिंगटोन को काटते हैं हम लोग, वैसे ही आप इसको छोटे छोटे इफ़ेक्ट को काट सकते हैं। अपनी वीडियो के लिए छोटे छोटे टुकड़े इनके कर सकते हैं साउंड इफ़ेक्ट के दोस्तों। और दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको छोटे छोटे इनसे भी छोटे छोटे आपको काटना ना पड़े, अगर आप वो वाले डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे लिखना होगा फ़नी साउंड इफेक्ट। दोस्तों, हमने यूट्यूब पे लिख लिया फ़नी साउंड इफेक्ट। ये देखिए दोस्तों, जो दोस्तों मैं आपको इफेक्ट को सुना चुका हूँ दोस्तों। ये नो कॉपीराइट के हैं दोस्तों। ये कॉपीराइट आपकी वीडियो पर नहीं आएंगे दोस्तों, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ दोस्तों। मैं इफेक्ट ये वाले लगा चुका हूँ, अमित भड़ाना के भी वीडियो वाले इफेक्ट अपनी वीडियो पर लगा चुका दोस्तों। कोई कॉपीराइट मेरी वीडियो पर नहीं आया। इसमें दोस्तों हर तरीके के आपको इफेक्ट मिल जाते हैं। फनी लॉक्स, थप्पड़, इसमें दोस्तों छोटे से छोटे आपको जैसे नीचे जाते रहेंगे दोस्तों, आपको हर तरीके के दोस्तों इसमें इफेक्ट आपको मिलते जाएंगे। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों। हमको कमेंट में बताना अगर आपको दोस्तों कोई वीडियो की ज़रूरत हो तो दोस्तों आप हमको कमेंट में बता सकते हैं, अंकित भाई इस चीज़ पर की वीडियो बना दो। दोस्तों, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूंगा दोस्तों, कमेंट ज़रूर करना दोस्तों। आज का हमारा टॉपिक समाप्त हुआ। जय हिंद, जय भारत।